हेलो व्यूअर्स, आप लोग कैसी हो। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक ठाक ही हो। टुडे मेरा पंखा नहीं चल रहा है, क्या प्रॉब्लम हुआ उसको देख रहे हूँ। स्विच ऑन कर रहा हूँ तब भी ये पंखा नहीं चल रहा है। ये प्रॉब्लम कोई इलेक्ट्रिक मैन को दिखाना पड़ेगा। मैं टेस्टर को टेस्ट कर रहा हूँ, लाइट इंडिकेट कर रहा है, देखिए रेड वाला, मगर फिर भी पंखा नहीं चल रहा है। मैं सोच रही हूँ ये स्विच का प्रॉब्लम है, मुझे नए स्विच खरीदना पड़ेगा, इसलिए ये हो रहा है। सो इसके लिए कोई इलेक्ट्रिक मैन चाहिए, ये काम हमारा नहीं है, जो काम जिसका उसी करना चाहिए। आप लोग भी मत ट्राई कीजिए। सो मैंने मार्केट में स्विच खरीदने के लिए जा रही हूँ। मास्क पहनना ज़रूरी है। आप लोग भी मास्क पहनिए, बिकॉज कोरोना वायरस अभी भी है। ठीक है, मैं चलती हूँ। अब मैं बाईसाइकिल में जा रही हूँ। मेरा एक हाथ में हैंडल है और एक हाथ में कैमरा है, इसलिए थोड़ा सा कैमरा इधर उधर हो रही है, थोड़ी सी दूर पर। और मैं आ गया, इस दुकान से मैं खरीद लूँगा एक स्विच और एक सेक्टर। सो इलेक्ट्रिक सामान मैंने ले आया। मेरे घर में और भी काम है, इलेक्ट्रिक मैन आएगा तो इसको देखेगा, इसलिए ये प्लग और एक एलईडी बल्ब 4 वाट और एक स्विच, और भी एक स्विच है। इसका बिल हुआ 148, मगर मैंने 100 दिया, 48 उसने उधर दिया है, बाद में दूंगा। अब मेरा इलेक्ट्रिक मैन आ गया, ठीक ठाक देख रही है कैसे प्रॉब्लम हुआ। इलेक्ट्रिक का स्विच चेंज कर रही है, यही प्रॉब्लम है। मैंने ठीक ही सोचा।
पंखा चल रही है। ओ सो हैप्पी।